ये वाला नाट नहीं खुलेगा। कुछ नहीं है चल पहले कीबोर्ड कनेक्शन कौन सा आप चलो ये वाला कीबोर्ड कनेक्शन है, इसको खोल देने से शायद हो जाएगा। এটা কি বলে না कीबोर्डটা बैटरीটা বন্ধ করে দেবে। कीबोर्ड कनेक्शन खोल दिया, ठीक है। अभी ऑन करके देखता हूँ आवाज़ आते हैं कि नहीं आते हैं। नहीं तो हम ब्रांडेड लेते हैं और उसके बाद चेंज करते हैं। इस सब के बाद भी आपने मुझ जैसे साथी की मदद से मुझे साबित करने का एक मौका दिया। मैं और मेरी फैमिली आपका हमेशा आभारी है। अभी तो कीबोर्ड का खोल देने से आवाज़ नहीं आया, फिर से शट डाउन करता हूँ। ओके ये वाला फिर से लगा दी। ऑन करके देखता हूँ। अभी आवाज़ आ गया, पता चल गया ऐसे कीबोर्ड का शॉट है। वो 25 साल का एक ऐसा तपस्वी है जिसने अपने परिवार के लिए अपनी खुशियों का हंसते हंसते आसानी से बना। फिर से शट डाउन करता हूँ। ये वाला शट डाउन हो गया। थोड़ा टाइम लगता है। हो गया। ये वाला था कीबोर्ड का पत्ता, वो खोल देने से आवाज़ नहीं आ रहा है, मतलब कीबोर्ड का ही प्रॉब्लम था। कीबोर्ड का शॉर्ट है, कीबोर्ड को चेंज करने से हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अब आवाज़ नहीं आ रहा है, रनिंग मोड में है और आवाज़ नहीं है, मतलब इसका जो आवाज़ का प्रॉब्लम था वो कीबोर्ड की वजह से हो रहा है।